सोचो जंग खत्म हो चुकी हो लेकिन भूख और तन्हाई अभी जिंदा हो। सोचो जब एक बच्चा अपनी बहन को बचपन नहीं सिर्फ जिंदा रहना सिखा रहा हो। ये कहानी है जापान के दो मासूम बच्चों की। नीलू, एक छोटा सा भाई जो वक्त से पहले बड़ा हो गया, और पंखुड़ी, उसकी नन्ही सी बहन जो मुस्कुराहट में पूरी दुनिया संभाल लेती थी। साल था 1945। आसमान से आग बरस रही थी। शहर जलकर राख बन चुका था और जंग ने हर खुशी छीन ली थी। एक दिन नीलू की माँ बुरी तरह जख्मी हुई और कुछ ही दिनों में हमेशा के लिए खामोश हो गई। मगर नीलू ने अपनी बहन को सच नहीं बताया, क्योंकि सच बताने से ज्यादा मुश्किल था उसे हंसाते रहना। वो पंखुड़ी को लेकर मौसी के घर चला गया, लेकिन वहां भी मोहब्बत नहीं मिली। चंद दिन बाद मौसी ने कह दिया, तुम दोनों बोझ हो। नीलू का दिल टूट गया। उसने उससे आंसू नहीं दिखाए। वो रोज जुगनू पकड़ता, थोड़ा सा मीठा लाता, कहानियां सुनाता, सिर्फ इसलिए कि पंखुड़ी हंसती मुस्कुराती रहे। फिर भूख आई, इतनी सख्त कि माँ के कपड़े तक बिक गए, और उस दिन नीलू ने फैसला कर लिया, अब यहाँ नहीं रहेंगे। दोनों एक वीरान गुफा में रहने लगे। खाना कम, रातें ठंडी और जिंदगी और भी सख्त। नीलू खेतों से टमाटर और चावल लाता, कभी चोरी भी करता, गुनाह नहीं मजबूरी। सब कुछ सिर्फ अपनी बहन के लिए। मगर पंखुड़ी कमजोर होती जा रही थी। तेज बुखार, थकी हुई आंखें और नीलू की बेचैन सांसें। नीलू ने सोचा बैंक से पैसे निकालकर अच्छा खाना लाएगा, लेकिन वहां उसे एक और सच मिला। उसके वालिद भी इस दुनिया में नहीं रहे थे। जंग खत्म थी, लेकिन नीलू के लिए सब कुछ खत्म हो चुका था। जब वो गुफा में वापस आया, पंखुड़ी बहुत ज्यादा कमजोर थी। नीलू ने आखिरी बार उसे तरबूज खिलाया और फिर वो मुस्कुराहट हमेशा के लिए रुक गई। पंखुड़ी चल बसी। नीलू ने अपनी नन्ही बहन का आखिरी संस्कार खुद किया। अब वो बिल्कुल अकेला था। भूख, थकन और गम ने उसे धीरे धीरे तोड़ दिया। रेलवे स्टेशन के ठंडे फर्श पर पड़ा, नीलू सिर्फ यादों में जीता रहा। एक दिन उसने आखिरी बार पंखुड़ी का नाम लिया और फिर वो भी खामोश हो गया। कहते हैं पंखुड़ी की रूह उस स्टेशन पर भटकती रही, लेकिन ज्यादा देर नहीं। नीलू की रूह भी उससे आ मिली। जंग और भूख ने उनका बचपन छीन लिया था, जिंदगी छीन ली थी, मगर अब दोनों हमेशा के लिए साथ थे। आज भी लोग कहते हैं स्टेशन की एक बेंच पर दो छोटी सी रूहें साथ बैठी होती हैं, खामोशी से शहर को देखती हुई, जहां दर्द खत्म हो चुका है और सिर्फ साथ रहना बाकी है।